बेटा फरहान, फरहान। फरहान, फरहान बेटे। मामू आप इस वक्त? हदीका यहाँ आई है? नहीं मामू। तो इसका मतलब है वो कहीं चली गई है। क्या कह रहे हैं आप मामू? कहाँ चली गई है वो? क्या बोल रहे हैं आप? हाँ बेटा, वो अपने बच्चे को लेकर नफ्सियाती हद तक जज्बाती हो चुकी है। जब से वो मेरे घर आई है वो सिर्फ एक ही बात करती थी कि मैं अपने बच्चे के लिए हर कुर्बानी देने के लिए तैयार हूं। काफी परेशान रहने लगी थी बेटा। फिर वो कोमल की खबर आ गई कत्ल की, तो वो और परेशान हो गई। एक दिन हॉस्पिटल में भी रहकर आई। फिर मालूम हुआ कि कोमल माशाल्लाह जिंदा है, तो वो खुश रहने लगी। फिर मैंने उसे समझाया कि बेटे अपने घर वापस चली आओ, लेकिन मुझसे लड़ने लगी कि मैं आप पर बोझ बन गई हूं। बहुत दुखी हो गई थी वो। सुबह जब मैं ऑफिस जा रहा था तो काफी परेशान थी, कोई बात नहीं कर रही थी। मैं ऑफिस चला गया, शाम 5 बजे घर वापस आया तो वो घर में नहीं थी। मैंने उसको फोन किया, उसका फोन बंद था। उसकी कॉलेज और स्कूल की सहेलियों के घर भी गया, लेकिन वो वहां नहीं मिली। अरे इतनी खुदसर हो गई है वो अब? मां बनने का बुखार तो नहीं चढ़ गया उसके सर पर? दिमाग ही खराब हो गया बिल्कुल इस लड़की का। अरे हमारा खून है उसके पास, हमारे बाग का फूल लिया कर रही है अपनी कोख में। कहाँ चली गई? फरहान, फरहान ढूंढो उसे, जल्दी वापस लेकर आओ उसे। अरे खड़े खड़े मुंह क्या देख रहे हो मेरा? जाओ जाकर ढूंढो उसे। ज्यादा से ज्यादा कहाँ जा सकती है वो? शहर तो नहीं छोड़कर जाएगी ना। पागलपन के दौरे पड़ रहे हैं उसे। जरूर किसी जादूगरनी ने उसके दिमाग पे भी असर कर दिया है। फरहान, मैं कह रही हूँ अगर उस पागल ने हमारे बच्चे को जरा सा भी नुकसान पहुंचाया ना, तो मैं हदीका को कभी माफ नहीं करूंगी। 1 मिनट अम्मी। फरहान भाई आप मेरे साथ आए, और आप भी मामू। आप अपने जज्बात कंट्रोल में रखिए अम्मी। अगर मान भी लूं कि आपको अपने खानदान के खून की इतनी फिक्र हो रही है, तब भी आपको कोई हक नहीं है फरहान भाई के जज्बात को ठेस पहुंचाने का। आप देख नहीं रही हैं कैसे फरहान भाई की हवाइयां उड़ गई ये खबर सुनकर। आपको उनसे ज्यादा फिक्र नहीं हो सकती, ना बच्चे की ना माँ की। तुम तो रहने ही दो बहू, तुम्हें तो खुद इस घर की इज्जत का जरा सा भी पास नहीं है। अपनी हद में रहो सुल्ताना बेगम, अपनी हद से बाहर निकल रही हो, जबकि तुम मुझे अच्छी तरह जान चुकी हो। हाँ हाँ भाई जानती हूँ मैं तुम्हें भी और तुम्हारे फूलों चौर को भी।